यह टेस्ट जो हम कर रहे हैं इसे ओई टेस्ट कहते हैं। यह बच्चों में सुनने की क्षमता की जांच करता है। यह मशीन हमारे क्षेत्र की पहली एडवांस्ड ओई मशीन है और इसको लाने का हमारा उद्देश्य बच्चों में होने वाले बहरेपन, स्पीच डिले, डेवलपमेंटल डिले और ऑटिज़म की समय अनुसार जांच करना और रोकना है। कुछ देशों में और राज्यों में जैसे केरला यह जांच अनिवार्य है और यह हमारा एक छोटा सा कदम है अपने उद्देश्य स्वस्थ शिशु स्वस्थ भारत की ओर। धन्यवाद।